फ्रेंड्स, मल्टीटेक इंस्टीट्यूट ऑनलाइन ट्रेनिंग कोर्स में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। प्रिंटर रिपेयरिंग कोर्स। आपको जितने ही वीडियो मिला है उसको कंटिन्यू बार बार देखिए, उसको समझिए, उससे कोई रिलेटेड प्रॉब्लम है तो आप पूछ सकते हैं, ठीक है, व्हाट्सएप वगैरह पे। और आपको आज हम बतलाने वाले हैं कि जो प्रिंटर होता है, डीएमपी प्रिंटर होता है, उसका हेड कैसे आपको चेक करना है, हेड केबल कैसे चेक करना है कि केबल ओके है या ओके नहीं है। हेड जो होता है ये कैसे इसको फल्टी माना जाएगा, इसका कैसे सर्किट होता है, तो सारा मैं चीज़ आपको एक एक करके बतलाने वाला हूँ इसमें कि आप इसको कैसे चेक करना है कि किस तरह से फॉल्ट आता है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इसमें आपको कई तरह के प्रॉब्लम मिलते हैं कि अगर आपका जो प्रिंट आउट निकल जाता है, प्रिंट निकलता है और बीच में कोई लाइनिंग आती है इसमें, ठीक है, या आपका हेड केवल काम ही नहीं करता है या हेड काम नहीं करता है, तो इससे रिलेटेड प्रॉब्लम बहुत सारे आते हैं। हेड फेल हो जाता है, तो आपको इसको कैसे चेक करके और इजीली आप इसको इसमें फिर से इंस्टॉल कर सकते हैं, ये हम आज आपको बतलाने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमने दो हेड लिया है और एक हेड यहाँ पे है, ठीक है। तो इसको भी हम रिमूव कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये बहुत अच्छी तरह से फिक्स है, कोई बात नहीं, ये पता है निकल जाता है। फिर मैं इसको चेक करता हूँ, फिर एट लास्ट इसको लास्ट में आपको चेक करूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दो यहाँ पे दिखाइए, तो यहाँ पे ये दोनों हमने केबल लिया हुआ है, हेड, ठीक है। और इसको क्या करेंगे, इसको चेक करने के लिए सबसे पहले मल्टीमीटर को आपको जानकारी होना चाहिए, ठीक है। तो मल्टीमीटर को आपको बजर पॉइंट पे रखना है, कंटिन्यूटी पॉइंट पे या बीप रेंज पे, ठीक है। और इस पे रखने के बाद आप ये हेड देखिए, इस हेड पे बीच में एक देखिए 3 पॉइंट आपस में अटैच है, यानी वो कॉमन पॉइंट है, ठीक है। आपको देखिए ध्यान से, ये 3 पॉइंट आपस में अटैच है, ठीक है। तो ये कॉमन पॉइंट है आपका, ये तीनों जो है, ये 1 2 3, ये तीनों कॉमन पॉइंट है। तो एक फ्रॉग यहाँ पे रखेंगे और एक एक पे चेक करना है, ठीक है। अगर सब पे सेम वैल्यू आता है इट मीन्स आपका कॉइल ओके है, यानी हेड ओके है। अगर सेम वैल्यू नहीं आता है या फिर बीप करता है तो वो कॉइल फॉल्टी होगा, या वो पिन, अगर किसी एक पिन पे फॉल्ट इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है तो वो पिन फॉल्टी होगा, ठीक है। जैसे इस पे मान लीजिए कि 1 2 3 4 5 6 7 8 9 इस पे पिन है, ठीक है, ये 3 कॉमन पॉइंट को छोड़कर। तो एक फ्रॉग यहाँ पे रखेंगे, ये सब पे ओके आ रहा है, किसी एक या दो पिन पे आपको फॉल्टी इस तरह से आ रहा है तो वो पिन मतलब बीट नहीं करेगा, यानी जो पिन है प्रिंट नहीं करेगा, ठीक है। तो होगा क्या कि जो आपका वर्ड है उसमें वो पिन वाला जो जगह है खाली रह जाएगा, जिसकी वजह से पूरा लाइनिंग आपका पेपर पे आ जाएगा। तो इसको कैसे चेक करेंगे, तो पहले हम इसको चेक करते हैं, फिर आपको इसको चेक करके बतलाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हमने रख दिया है यहाँ पे, और कॉमन पॉइंट पे जो कॉमन इसका है, आप देखिए ये जो बीच वाला है एक कॉमन पॉइंट होता है, ठीक है। और यहाँ पे हमने रखा है, मल्टीमीटर को बजर पॉइंट पे सेट किया हुआ है, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है। अब देखिए आपको मल्टीमीटर में भी देखना है और यहाँ पे भी ध्यान देना है, ठीक है। हमने यहाँ पे एक रखा हुआ है, ब्लैक वाला फ्रॉग यहाँ पे रखेंगे और इस पर ऐसे अटैच करेंगे। देखिए कितना वैल्यू आया, 58, ठीक है। इस पर कितना आया, 58 59, एक दो एपिडेंस ऊपर नीचे होता रहता है, वो कोई दिक्कत नहीं, 57 58, ठीक है। यहाँ पे 57। अब इधर आते हैं इस साइड में, फिफ्टी 59 6 आ रहा, ठीक है। यहाँ पे देखिए 57 आया, यहाँ पे लगा 58 आया, यहाँ पे लगा, ये लास्ट वाला, ओ सॉरी, इसमें 57 58, ठीक है। तो ये इस तरह से आपका, अगर थोड़ा सा 1 2 पॉइंट इधर उधर होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, इट मीन्स ये ओके है। ज़्यादा डिफरेंस हो रहा है तो फिर आपको ये प्रॉब्लम हो जाएगा, ठीक है। तो फिर हम आप इसको चेक करते हैं। अब देखिए एक्चुअली इसका जो है सारा पिन आप देख सकते हैं कि यहाँ से ओके है, इसका सर्किट जो है वो भी ओके है, ठीक है। तो इसको अब हम ये चेक करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे भी आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे 3 पिन यहाँ पे कॉमन है, ठीक है।
जो पॉइंट यहाँ पे देखिए 1 2 3, ये जो 3 पिने हैं यहाँ पे एक कॉमन पॉइंट है। फिर यहाँ से सारे पिनों पे चेक करना है। तो ये कितने पिन का है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 पिन है इसमें, ठीक है। टोटल जितने हैं 12 पिन है। और फिर हम कॉमन पॉइंट पे रहकर फिर एक एक करके चेक कर रहा है, ठीक है। तो फिर हमने ये कॉमन पॉइंट पे रखा है, ठीक है। और आपको उसमें भी ध्यान देना है, मल्टीमीटर में भी, ठीक है। तो ये देखिए इसको सीधा करना है, ठीक है। अब हम इसको चेक करते हैं। ये देखिए बीप आ रहा है, इट मीन्स ये कॉइल जो है फॉल्टी है। इधर देखते हैं, ये भी बीप आ रहा है, ये भी बीप आ रहा है। इधर देखिए कोई इधर वैल्यू ही नहीं आ रहा है, कोई वैल्यू नहीं है, कोई वैल्यू नहीं है। यहाँ पे बीप कर रहा है, पर ये बीप नहीं करना चाहिए। कॉमन पॉइंट से इसको जब चेक करेंगे सर्किट तो बीप नहीं करना चाहिए। अब वो क्या कि ये जो कॉइल है ये शॉर्ट हो चुका है। अगर शॉर्ट हो जाएगा तो आपका ये बीप करेगा। कॉइल शॉर्ट हो जाएगा तो इस तरह से कॉमन पॉइंट से जब चेक करेंगे तो ये बीप करेगा। अगर ओपन हो जाएगा, खुल जाएगा, तो ये ओपन हो जाता है तो कोई वैल्यू नहीं आता है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कोई वैल्यू नहीं आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे फिर से एक बार मैं चेक कर देता हूँ। यहाँ पे फास्ट में बीप आ रहा है, बीप बीप। देखिए इधर का जो ये 3 पिने हैं इस पर कोई वैल्यू नहीं आ रहा है, ठीक है। कोई वैल्यू नहीं आ रहा है, कोई बीप नहीं आ रहा है। इट मीन्स ये तीनों पिन ओपन होगा तो कोई वैल्यू नहीं आएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको प्रॉब्लम मिल सकता है, ठीक है। तो आप ऐसे ही आपको भी चेक करना है। अगर आपके पास कोई प्रिंटर आता है या इस तरह से कोई है तो आपको ऐसे ही इजीली इसको चेक कर लेना है, ठीक है। अब इसको हम थोड़ा सा आपको ओपन करके दिखा देते हैं कि ये है कैसा, ठीक है। आप कस्टमर का कोई भी हेड ओपन नहीं करेंगे, ठीक है, नहीं तो फिर प्रॉब्लम आ जाएगी। ये देखिए ये इस तरह से ये कुछ अंदर में बना होता है, इसके अंदर ये सर्किट होता है, ठीक है। तो इसको आप ऐसे ओपन नहीं कर सकते हैं, ठीक है। हम इसको फिर से जहाँ पे था वहाँ पे इंस्टॉल कर देते हैं। एक्चुअली ये ख़राब है, इसके वजह से मैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए ऐसे कर रहा हूँ, ओपन निकाल के दिखा रहा हूँ कि हाँ आपको ऐसे होता है। आप किसी भी कस्टमर का ऐसे नहीं करेंगे, ठीक है। इसके बाद होता है कि अगर आपका पिन जाम हो जाता है, ठीक है, पिन जाम हो जाता है या पिन स्लो हल्का प्रिंट आने से तो एक तो रिबन का भी हो सकता है, दूसरा प्रॉब्लम इसका भी होता है क्योंकि पिन ज़्यादा दिन चलते होते क्या इसमें जंग लग जाता है। तो इसमें होता क्या है कि ये स्लो बीट करता है, ठीक है। तो बीट इसमें होता क्या है कि अंदर जंक लग जाता है या डस्ट वगैरह आके बैठ जाता है। तो इसको क्या करेंगे कि ट्यूजर वगैरह से या सुई, पतला सुई ले लेंगे। तो पतला सुई वगैरह ट्यूजर होगा तो उसको लगाकर ऐसे इसको क्लीन कर देंगे। देख सकते हैं कि ये किस तरह से इसमें कचरा भरा पड़ा है, ठीक है। यहाँ पर देखिए, ये देखिए, तो ये इसके अंदर ऐसे ये सब देखिए कैसे कचरा निकल रहा है। तो इस तरह से इसके पीने को वगैरह अंदर से पूरा क्लीन करना पड़ता है ताकि ये प्रॉपर क्लीन हो जाए, ठीक है। इसमें कोई आईपी वगैरह कोई आपको यूज नहीं करना है, ठीक है। आपको अगर आपका पिन सारा ओके होगा तो यहाँ पे सारा पिन आपको दिखाई देगा, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए ये सारा पिन आपका यहाँ पे दिख रहा है। अगर कोई पिन में दिक्कत होगा तो वो अंदर मिस हो जाता है, यानी अंदर चला जाता है, वो बाहर नहीं निकल पाता है, ठीक है। तो इसको आप ऐसे चेक करना है। कोई भी कॉइल हो तो उसको ऐसे चेक कर सकते हैं। अगर फॉल्टी है तो नया मार्केट से लाके इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। अब फिर हम दूसरा आपको चेक करके दिखाते हैं। तो अब हम इसका चेक करते हैं कि इसका कॉइल ओके है या ओके नहीं है, ठीक है। तो इसका भी हम दिखाते हैं आपको, ठीक है। देखिए केबल को चेक करने के लिए दूसरा सिरा भी निकालेंगे। तो दूसरा सिरा कहाँ पे लगा हुआ है, बोर्ड पे केबल का, तो ये अंदर लगा हुआ है, ठीक है। ओ यहाँ पे फिर यहाँ से ये कनेक्टर यहाँ पे लगा हुआ है, ठीक है। तो कोई बात नहीं, ये क्या करेंगे कि यहाँ से निकाल सकते हैं या कोई जो पत्ता होता है यहाँ से डायरेक्ट आपके लॉजिक कार्ड पे लगा होता है, कोई बात नहीं। एक्चुअली क्या करेंगे कि यहाँ पे जितने ट्रैक है ना,
एक एक करके, एक यहाँ पे फ्रॉग रखेंगे कंटिन्यूटी पॉइंट पे मल्टीमीटर करके, एक फ्रॉग यहाँ पे एक वहाँ पे, तो सारा एक एक करके कंटिन्यूटी चेक कर लेंगे कि सारा पिन एक कनेक्ट है कि नहीं, अगर इस तरह से कोई प्रॉब्लम आता है तो। ठीक है, तो आई होप अगर वीडियो आपको देखते रहिए और बढ़िया से इसको एक बार, दो बार, तीन बार देखिए, और कोई प्रॉब्लम है तो फिर पूछिए। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में।